CF होंडा जब इस गाड़ी के क्लच के ऊपर पांव रखते थे तो आवाज आती थी गां करके, और जब तक पांव रखते थे तब तक ये आवाज आती थी और बरकरार आवाज आती थी जब तक क्लच से पांव नहीं उठाते थे। तो जब हमने इस गाड़ी के गियर को खोल के चेक किया तो क्लच बैरिंग इस गाड़ी का बर्न हो गया, जो कि आपको नजर आ रहा है। यही नहीं, सिर्फ बैरिंग के अंदर से जो इसकी गोलियां होती हैं वो भी टूट गई हैं और खत्म हो गई हैं। और आवाज बैरिंग किस तरह कर रहा है, और अब हमने ये बैरिंग निकाल के नया बैरिंग फिट कर दिया और क्लच पे अब पांव रखने पे कोई आवाज नहीं आ रही। अगर आपकी गाड़ी भी क्लच पे पांव रखने पे आवाज दे रही है तो क्लच बैरिंग लाजमी चेक कर लें, क्योंकि क्लच बैरिंग की जब लाइफ एक्सपायर हो जाती है या ये बैरिंग खराब हो जाता है तो आपकी गाड़ी का ये बैरिंग खराब होने से आपकी गाड़ी के क्लच पे पांव रखने पे आवाज आना शुरू हो जाएगी। अल शरीफ ऑटो केयर, EFI इलेक्शन एंड कार एसी। अल्लाह हाफिज।